Good morning students. Today we start a new chapter, simple harmonic motion. As we have already completed angular motion, so simple harmonic motion is a part of angular motion basically. Okay, so before starting SHM, we have to know about the concept of periodic motion and oscillatory motion. Basically, what is oscillations? Clear? So first starts from periodic motion. So periodic motion mein kya hota hai actually, where the period is fixed and motion is repeated, is known as periodic motion. Okay, suppose as an example hum log bol sakte hain, suppose a body or a particle is rotating in a circular path, then after a fixed interval of time the motion is repeated. Another example, when earth is rotating around sun, then after a certain period of 365 days the motion of earth is repeated again 365 days the motion is repeated again. Okay, so these are the example of periodic motion. So you can define periodic motion as like that. The motion which repeat itself after a fixed interval of time is called periodic motion. It's called periodic motion. Okay, as an example, suppose this is sun and the earth is rotating around sun. After this period of 365 days the motion is repeated. Clear? So this is an example of periodic motion. So next hum log aa rahe, what is oscillatory motion? So oscillatory motion mein kya hai, the body execute to and fro motion about a mean position. Okay, suppose so oscillatory motion, second kya hai, oscillatory motion. Okay, so in oscillatory motion the particle execute to and fro motion. Suppose this is a mean position, okay, head displacement is zero, some force is applying on this particle or a body. So it moves to this point and again comes back to this point to mean position and again goes to opposite direction. Suppose mean position is O, okay, so in forward direction it goes to O position, again from O position it comes back to, from A position it comes back to O position, again from O it comes to, goes to B position. Okay, so if the forward motion is to motion, then backward motion is fro motion. Okay, that is the particle execute to and fro motion about a mean position, that means it covers a path AOB. So this type of motion is called oscillatory motion. So you can define, so this is a special classification of periodic motion. So you can define oscillatory motion as like that. A type of periodic motion in which a particle execute to and fro motion about a mean position. Clear? If the oscillation is too fast, for very fast oscillation we termed another word, that is vibratory motion. So the concept of oscillatory motion and vibration motion is almost same. So when the oscillation is too fast, for fast oscillation we write it's as vibratory motion. Okay, so for fast oscillation it termed as vibration. Okay. Next topic hum log aa raha hai, what is simple harmonic motion? So simple harmonic motion is a fundamental type of oscillatory motion. So oscillatory motion mein actually kya hota hai, to and fro motion hota hai. To periodic motion mein kya hai, the particle repeats its motion after a certain period. Okay, so that means every oscillatory motion is periodic motion, but every periodic motion is not a oscillatory motion. So this is very important. So question kabhi kabhi aisa aa sakte hai, discuss
every periodic motion is oscillatory, is not oscillatory, but every oscillatory motion is periodic. But there is a case, there is a condition for that, when the there is no loss of energy, then the oscillatory motion becomes periodic, otherwise not. If energy loss ho jata hai, to periodic motion hum log nahi bol sakte. Kyun? Kyunki maan lo ek pendulum mein kya hota hai, pendulum mein tum ek bar oscillate karo, uska amplitude pehle jitna tha, second oscillation mein amplitude ghat gaya, that means it losses energy, so a periodic motion nahi hai. Theek hai, so between here conclusion kya ho raha hai, oscillate every oscillatory motion is periodic, but every periodic motion is not oscillatory. ठीक है, तो simple harmonic motion का definition क्या है, so this is a type of periodic motion in which a type of periodic motion, this is a type of periodic motion in which force or acceleration is directly proportional to the displacement, is directly proportional to the displacement, and second condition kya hai, force always directed towards the mean position. Okay, so as an example हम लोग बोलेंगे simple pendulum. ठीक है, let a ball is suspended from a rigid support, so this is rigid support, a ball is suspended. ठीक है, so here it is called mean position because displacement is zero, so no displacement, no displacement. ठीक है, so if you apply some force F on this ball, then it goes to the position A, suppose O to A. ठीक है, then again it comes back to the main position and goes the direction, suppose B. ठीक है, goes to position B. So देखो, जब main position से O A position में गया इस direction में, और इधर direction में O position से B position में गया, so ये जो A position and B position है, these are called extreme position. Extreme position. Because at extreme position, here we have some displacement. ठीक है, so here maximum displacement. Maximum displacement कितना? इतना है. इसको हम लोग क्या बोलेंगे? Amplitude of the oscillations. ठीक है, amplitude of the oscillations. So when it reaches at extreme position, ठीक है, the direction of gravitational force is in downward direction. Okay, then another component of G is acting towards the mean position. Okay, so the body comes back to the mean position. Again, due to inertia of velocity, it overshoots to position B. ठीक है, अगेन बी पोजीशन में क्या होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स का डायरेक्शन किस तरफ, डाउनवर्ड, देन ग्रेविटेशनल फोर्स का और एक कंपोनेंट किस तरफ एक्ट होगा, टुवर्ड्स द मेन पोजीशन, सो द बॉडी अगेन कम्स बैक टू मेन पोजीशन. ठीक है, सो दैट ऑसिलेशंस इज ऑकर, इट गोज फ्रॉम ओ टू ए, देन कम्स बैक टू ए टू ओ, अगेन गोज टू ओ टू बी पोजीशन. ठीक है, सो देखो एट एक्सट्रीम पोजीशन वेलोसिटी कितना हो जाता है, यहाँ पे वेलोसिटी हो जाता है जीरो, क्योंकि देखो मेन पोजीशन में डिस्प्लेसमेंट जीरो है, इसलिए वेलोसिटी क्या है, मैक्सिमम. सो जैसे हम फोर्स अप्लाई करेंगे, फोर्स का वैल्यू हम इंक्रीज करते जाएंगे, दैट इज एफ इक्वल टू वन न्यूटन, एफ इक्वल टू टू न्यूटन, एफ इक्वल टू थ्री न्यूटन, सो एक्सेलरेशन ऑल्सो इंक्रीजिंग. क्यों? क्योंकि फ्रॉम न्यूटन सेकेंड लॉ, एफ इक्वल टू एम ए, तो जैसे हम फोर्स इंक्रीज करेंगे, एक्सेलरेशन भी इंक्रीज होगा. सो एक्सेलरेशन इंक्रीज होते जाएगा, मतलब यहाँ पे वेलोसिटी कितना हो गया, जीरो. फिर वेलोसिटी जैसे टुवर्ड्स मेन पोजीशन तरफ पार्टिकल आएगा, वेलोसिटी का वैल्यू इंक्रीज होते जाएगा. अगेन यहाँ पे क्या है, वेलोसिटी मैक्सिमम हो जाएगा मेन पोजीशन में. अगेन जैसे बी तरफ जाएगा, बी पोजीशन में भी वेलोसिटी
जीरो हो जाएगा. सो एट एक्सट्रीम पोजिशन वेलोसिटी ऑफ द बॉडी बिकम जीरो एंड एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी बिकम मैक्सिमम. ओके सो दिस इज द सिंपल हार्मोनिक मोशन. सो देखो ऑलवेज फोर्स इज डायरेक्टेड, फोर्स और एक्सेलरेशन इज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द मीन पोजिशन एंड फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डिस्प्लेसमेंट. सो एफ इज द फोर्स एंड एक्स इज द डिस्प्लेसमेंट. सो एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स. एज फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन अपोजिट डायरेक्शन सो वी पुट ए नेगेटिव साइन. ठीक है सो एफ इक्वल टू हम लोग बोल सकते हैं के इंटू एक्स माइनस के इंटू एक्स. वेयर के इज ए कॉन्स्टेंट दिस के इज नोन एज फोर्स कॉन्स्टेंट. सो नेक्स्ट हम लोग आ रहे हैं क्या, व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन. देखो इन डेफिनेशन दो कैरेक्टरिस्टिक्स छुपा है क्या, क्या फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट एंड फोर्स इज ऑलवेज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द मीन पोजिशन. ये दो कैरेक्टरिस्टिक्स तुम लोग लिख लोगे तो दिस इज फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स एंड सेकंड कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया. तो थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स में हम लोग क्या लिखेंगे, थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स में लिखेंगे एट एक्सट्रीम पोजिशन वेलोसिटी कितना जीरो. ठीक है एट एंड एक्सेलरेशन इज मैक्सिमम दैट इज एट एक्सट्रीम पोजिशन वेलोसिटी इज मिनिमम but acceleration is maximum. Okay. Similarly, at mean position, velocity is maximum and acceleration is minimum. Clear? So देखो again, extreme position में जब body पहुंचेगा यहां पर क्या है, displacement maximum है. तो displacement अगर maximum होगा तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, सॉरी पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी भी मैक्सिमम होगा. देखो यहाँ पे वेलोसिटी जीरो सो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं हाफ इंटू एम इंटू वी स्क्वायर. सो वी का वैल्यू अगर जीरो हो जाएगा तो काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाएगा. सो एट एक्सट्रीम पोजिशन काइनेटिक एनर्जी इज मिनिमम एंड पोटेंशियल एनर्जी इज मैक्सिमम. सो इसका ऑपोजिट मीन पोजिशन में होगा, मीन पोजिशन में क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी विल बी मैक्सिमम बट पोटेंशियल एनर्जी इज मिनिमम ऑलमोस्ट जीरो क्योंकि यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट नहीं है. ठीक है सो फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, सो फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक्स होगा तुम्हारा एट एक्सट्रीम पोजिशन, एट एक्सट्रीम पोजिशन काइनेटिक एनर्जी इज मिनिमम बट पोटेंशियल एनर्जी इज मैक्सिमम. ठीक है एंड एट फिफ्थ कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, एट मीन पोजिशन इसका जस्ट रिवर्स लिखना, ऑपोजिट लिखना पड़ेगा. एट मीन पोजिशन काइनेटिक एनर्जी इज मैक्सिमम बट पोटेंशियल एनर्जी इज मिनिमम बिकॉज पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, पोटेंशियल एनर्जी इक्वल टू एम जी एच एर एच इज द डिस्प्लेसमेंट. सो मीन पोजिशन में डिस्प्लेसमेंट क्या है जीरो, सो एम जी इंटू जीरो इक्वल टू जीरो मिनिमम. ठीक है एक्सट्रीम पोजिशन में डिस्प्लेसमेंट दैट इज इक्वल टू एम्पलीट्यूड सो पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगा. ठीक है सो नेक्स्ट हम लोग आ रहा है क्या, सिंपल हार्मोनिक मोशन एज ए प्रोजेक्शन ऑफ यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज कॉन्सेप्चुअल. ठीक है तो सिंपल हार्मोनिक मोशन एज ए प्रोजेक्शन ऑफ ए यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. ठीक है तो सर्कुलर मोशन मीन्स फर्स्ट यू हैव टू ड्रॉ ए सर्कुलर पाथ. ठीक है सपोज ए
its diameter is a dash, okay, and the particle starts moving from position p, okay, and after t second it reaches at p1, then again after t second it reaches at p2, again after t second it reaches at p3, and so on, p4, p5, p6, p7, okay. So when it reaches from mean position to p1 position, it makes some angular displacement, that is theta, okay. And for p2 p1 mein pahunchne ke liye kitna time laga, t second time laga, okay. So what is the projection of particle p1? So if we draw a normal from p1 position to this diameter and it cuts at b1 position, then we call that b1 is the projection of p1, okay. Similarly, if we draw the normal from p2 position, then it cuts at b2, so b2 is called the projection of p2. Similarly, when it is at p6, the projection is b6. When it is at p7, the projection is b7. So dekho, when the particle it starts moving along the circumference of the circle, then its projection goes from center to the diameter, okay, center to the diameter. Matlab kya hai, when the particle execute angular motion, then its projection execute linear motion. So dekho, yahan pe center se pehle डायमीटर तरफ ही अपर डायरेक्शन में गया प्रोजेक्शन, पहले कितना था CB1, उसके बाद कितना हुआ CB2, उसके बाद कितना होगा CB3, P3 पार्टिकल के लिए. तो जैसे देखो P3 पार्टिकल P4 में पहुंच गया, उसके बाद देखो मतलब प्रोजेक्शन का वैल्यू फिर डिक्रीज होते जा रहा है, यानी धीरे-धीरे नीचे जा रहा है. तो एक्चुअली क्या होगा, दिस इज सेंटर C, तो पहले होगा CB1, ओके, उसके बाद होगा CB2, उसके बाद होगा CB3, ठीक है. तो जैसे P4 में पहुंच गया, फिर C B4, फिर देखो P6 में पहुंच गया, P5 में पहुंच गया, तो B5, ठीक है. तो जैसे P6 में आया, फिर डाउनवर्ड में जाना शुरू करेगा, फिर जैसे P7 में गया, फिर डाउनवर्ड में, मतलब प्रोजेक्शन एग्जीक्यूट ups and down motion. So this is called simple harmonic motion. So when a body or particle is rotating in a circular path, then its projection execute ups and down motion, that is linear motion, and it is called simple harmonic motion. Clear? This is very clear that projection of a particle which moves in a circular path is execute simple harmonic motion. Clear? Then hum log aa rahe next point is, what is the equation of simple harmonic motion? What is the equation of simple harmonic motion? Also, it is the displacement for a projection execute SHM, ठीक है. तो projection displacement for a projection में, that is displacement कितना है, यहाँ पे displacement देखो CB1, यहाँ पे कितना CB2, यहाँ पे कितना CB3, etc. फिर downward में CB, CB6, CB7, CB8, etc. ठीक है. So equation describe करने से पहले हमको क्या करना चाहिए, same figure again draw करना चाहिए, ठीक है. We are drawing the same figure where this is the diameter a dash and the particle starts moving in a circular path with an angular velocity omega. So omega kya hai, omega is the angular velocity. Then after t second it reaches at position p1, okay. So what is the diameter of the this circle, sorry, radius of this circle, this is r. So r kya hai, r is the radius of the
सर्कल. ओके, तो पी वन से तुम नॉर्मल ड्रॉ करो. सपोज दिस इज बी वन एंड सेंटर क्या था सी, तो सी बी वन का वैल्यू कितना वाई. सो दिस इज द डिस्प्लेसमेंट ऑफ प्रोजेक्शन, दैट इज सी बी वन इक्वल टू वाई. ठीक है, व्हेन पी टू, व्हेन द पार्टिकल गोज फ्रॉम पी टू पी वन देन इट मेक्स एन एंगल थीटा हियर. सो थीटा इज कॉल्ड क्या एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. ठीक है, सो दिस एंगल अगर थीटा होगा तो ये एंगल भी थीटा ही होगा. ठीक है, सो फ्रॉम ट्राइंगल सी पी वन बी वन वी गेट, फ्रॉम ट्राइंगल सी पी वन बी वन वी गेट साइन थीटा. साइन थीटा इक्वल टू क्या है हाइट बाई हाइपोटेन्यूस. तो हाइट कितना है देखो यहाँ पे, हाइट है सी बी वन. ठीक है, और हाइपोटेन्यूस कितना है सी पी वन. क्लियर, सो सी बी वन का वैल्यू कितना है वाई. यहाँ पे सी बी वन की जगह पे हम लोग वाई पुट करेंगे और सी पी वन की जगह पे क्या पुट करेंगे आर. सो साइन थीटा इक्वल टू बेसिकली वाई बाई आर. सो सॉल्व करो इसको, वाई इक्वल टू आर साइन थीटा. और थीटा क्या है, थीटा इज द एंगुलर डिस्प्लेसमेंट एंड हेयर वी राइट द बॉडी इज रोटेटिंग अराउंड द सर्कल अलोंग ए सर्कल विथ एन एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा. ठीक है, सो एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा इक्वल टू एंगुलर डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम. सो थीटा इक्वल टू क्या है, थीटा इक्वल टू ओमेगा. सो इन दिस इक्वेशन थीटा की जगह पे हम लोग क्या पुट करेंगे, थीटा इक्वल टू ओमेगा. सो वाई इक्वल टू आर साइन ओमेगा. ठीक है, फॉर मैक्सिमम पॉसिबल डिस्प्लेसमेंट ऑफ ए पार्टिकल इन सिंपल हार्मोनिक मोशन. देखो तब आर के जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, व्हेन आर इक्वल टू मैक्सिमम देन इट इज कॉल्ड एम्पलीट्यूड ऑफ इट्स ऑफ द ऑसिलेशन. ठीक है, सो व्हेन आर इक्वल टू मैक्स, सो आर मैक्स इक्वल टू कितना एम्पलीट्यूड. ठीक है, सो इस इक्वेशन में हम लोग आर के जगह पे क्या पुट करेंगे ए. सो वाई इक्वल टू ए साइन ओमेगा. सो दिस इज द इक्वेशन ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन एंड ऑल्सो इट इज कॉल्ड द डिस्प्लेसमेंट फॉर सिंपल हार्मोनिक. ठीक है, सो देखो यहाँ पे हम लोग जो कंसीडर किए थे द पार्टिकल इट स्टार्ट फ्रॉम मेन पोजिशन. ठीक है, सो अगर इन जनरल इक्वेशन हम लोग डिस्क्राइब करेंगे तो क्या है, तो पार्टिकल ऐसा ही तो नहीं क्या हर टाइम मेन पोजिशन से वो जानने स्टार्ट करेगा, ये कुछ भी पॉइंट से जानने स्टार्ट कर सकता है, पी वन पोजिशन से, पी टू पोजिशन से. ठीक है, सो इन जनरल केस, जनरल केस में क्या होगा देखते हैं, जनरल केस. ठीक है, सो वी हैव टू ड्रॉ द सेम डायग्राम अगेन. सो वी ड्रॉ द सर्कल, दिस इज ए ए डैश्ड. ठीक है, और हेयर क्या है, दिस इज मेन पोजिशन पी. ठीक है, लेट यू कंसीडर द पार्टिकल स्टार्ट्स फ्रॉम एनी पोजिशन विच इज पी वन. ठीक है, पी वन पोजिशन से स्टार्ट, जर्नी स्टार्ट किया. ठीक है, एंड आफ्टर टी टू टी सेकेंड इट रीचेस एट पी टू पोजिशन बाय मेकिंग एन एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा. सपोज दिस एंगल इज अल्फा, विच एंगल इज द एंगल बिटवीन द मेन पोजिशन टू द पी वन पोजिशन. ठीक है, सो टोटल एंगल कितना थीटा प्लस अल्फा. सो दिस टोटल एंगल इक्वल टू थीटा प्लस अल्फा. ठीक है, सो अगर तुम पी टू पोजिशन से यहाँ पे एक नॉर्मल ड्रॉ करोगे, सो दिस नॉर्मल इज द प्रोजेक्शन, दैट इज मान लो सी बी टू. यहाँ पे सेंटर कितना सी बी टू. सो दिस डिस्प्लेसमेंट का वैल्यू कितना है y, क्योंकि हम लोग डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे देखो y कंसीडर किए थे, सी बी वन इक्वल टू वाई. तो सिमिलरली यू कैन कंसीडर सी बी टू इक्वल टू ऑल्सो y. ठीक है, सो डिस्प्लेसमेंट ऑफ प्रोजेक्शन फ्रॉम मेन पोजिशन. क्लियर, क्यों, क्योंकि यहाँ पे सेंटर जो है दिस इज द प्रोजेक्शन ऑफ मेन पोजिशन. ठीक है, सो फ्रॉम दिस ट्राइंगल, सो दिस एंगल अगर थीटा प्लस अल्फा होगा तो ये एंगल भी कितना होगा, ये एंगल भी होगा थीटा प्लस
alpha. So from triangle CP2B2, we get that sine theta plus alpha equal to CB2 by CP2. That is YYR, where R is the radius. So sine theta plus alpha equal to YYR. So Y equal to R sine theta plus alpha. Again, theta equal to omega t. So Y equal to R maximum possible displacement equal to kitna amplitude. So we put the value of R as A and sine theta ka jagah pe kya put karenge? Omega t plus alpha. So the equation becomes Y equal to A sine omega t plus alpha. So this is the general equation. So this is the general equation for simple harmonic motion. So dekho, for mean position kaun sa hai? P. Yahan pe alpha ka value kitna hai? 0. And extreme position mein, extreme position kaun sa hai? Dekho, jo A position hai. So this is the extreme position. Extreme position mein alpha ka value kitna ho jayega? Dekho, right angle 90 degree. So yahan pe some special case arise hoga. Case 1. Which is at mean position, value of alpha equal to 0 degree. So in jo general equation mila, suppose this equation number 1 is equation mein alpha ka value tum 0 put karo. So we get Y equal to A sine omega t. Theek hai? So equation of simple harmonic motion is Y equal to A sin omega t when the particle starts from P position. Clear? So when the particle starts from extreme position, then alpha ka value kitna ho jayega? Alpha equal to 90 degree ho jayega. So case 2, when the particle starts from extreme position, then alpha equal to 90 degree. Okay? So Y equal to A sine omega t plus 90 degree. That means Y equal to A cos omega t. Okay? So this is the equation. Y equal to A cos omega t when the particle starts moving from extreme position. ठीक है, so question आ सकता है, अगर question ऐसा आएगा, क्या establish the equation of simple harmonic motion, so तुम y equal to a sin omega t लिख सकते हो, but अगर question में ऐसा mention रहेगा, तथा start particle starts from mean position और extreme position, ठीक है, तो then special case arise होगा, when the starting particle starts from mean position, then equation is Y equal to A sin omega t, and when the particle starts from extreme position, then the equation is Y equal to A cos omega t. Okay? Next, we can describe what is the velocity of simple harmonic motion. Okay? That means, what is the velocity of a particle that execute simple harmonic motion. This is also very important. So what is velocity? Velocity of a particle executing simple harmonic motion. Okay. So to describe the velocity, again we have to draw the same diagram. Okay. सेम डायग्राम हम लोग ड्रॉ कर लिया, नोटेशन भी सेम ही रखेंगे, सुविधा होगा तब. ए ए डैश्ड, ठीक है, द पार्टिकल स्टार्ट्स मूविंग फ्रॉम पी पोजीशन, ठीक है, एंड आफ्टर सम टाइम टी सेकंड इट रीचेस एट पी1 पोजीशन. सो दिस इज द सेंटर, ठीक है, प्रोजेक्शन ऑफ द सेंटर सी, एंड पी1 का प्रोजेक्शन क्या है? बी1. ओके, यहां पे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कितना? थीटा.
सो ये एंगल भी कितना होगा थीटा. लेट एट पी वन पोजिशन द वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल इज वी. ठीक है, सो देखो वेलोसिटी का डायरेक्शन किस तरफ होगा, अलोंग द टेंजेंट का डायरेक्शन इस तरफ होगा. सो एज दिस एंगल थीटा, सो दिस एंगल ऑल्सो भी थीटा. सो यहाँ पे देखो एक नॉर्मल कंपाउंड रहेगा और एक पैरेलल कंपाउंड रहेगा. सो डिस्प्लेसमेंट सी बी वन इक्वल टू कितना, सी बी वन इक्वल टू वाई. ठीक है, सो यहाँ पे अलोंग थीटा, दिस एंगल अगर थीटा होगा ये एंगल भी थीटा ही होगा. सो अलोंग थीटा कंपोनेंट ऑलवेज यू नो दैट इट इज कॉस कंपोनेंट, सो वी कॉस थीटा. अलोंग परपेंडिकुलर डायरेक्शन द कंपोनेंट इज वी साइन थीटा. ठीक है, सो दिस इज एक्टिंग इन दिस डायरेक्शन. सो एज यू नो दैट व्हेन द बॉडी इज रोटेटिंग और पार्टिकल इज रोटेटिंग अलोंग इट्स सर्कमफेरेंस देन द प्रोजेक्शन एग्जीक्यूट SHM, सिंपल हार्मोनिक मोशन. किस तरफ, अलोंग इट्स डायमीटर फ्रॉम सेंटर टू ए पॉइंट तक जाएगा, फिर ए पॉइंट से रिवर्स डायरेक्शन में आएगा डाउनवर्ड में. ठीक है, सो देखो ओनली व्हिच कंपोनेंट इज रेस्पॉन्सिबल फॉर द वेलोसिटी ऑफ हिज पार्टिकल व्हिच एग्जीक्यूट SHM, द पैरेलल कंपोनेंट ऑफ किसका, जो डायमीटर है ए ए डैश्ड, इसका जो पैरेलल कंपोनेंट, दिस कंपोनेंट इज रेस्पॉन्सिबल फॉर द वेलोसिटी ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन. तो यहाँ पे देखो ए ए डैश्ड का पैरेलल कंपोनेंट कौन सा है, ऑब्वियसली वी कॉस थीटा कंपोनेंट. ठीक है, सो हम लोग बोल सकते हैं दैट द वेलोसिटी ऑफ ए पार्टिकल दैट एग्जीक्यूट सिंपल हार्मोनिक मोशन एट पोजिशन बी वन इज इक्वल टू द पैरेलल कंपोनेंट ऑफ ए ए डैश्ड. ठीक है, सो हम लोग लिख सकते हैं वेलोसिटी ऑफ ए पार्टिकल, वेलोसिटी ऑफ ए पार्टिकल इन सिंपल हार्मोनिक मोशन एट पोजिशन बी वन इक्वल टू द पैरेलल कंपोनेंट ऑफ वी अलोंग पैरेलल कंपोनेंट ऑफ वी. ठीक है, दैट इज वी कॉस थीटा, लेकिन थीटा इक्वल टू ओमेगा टी, सो वी कॉस ओमेगा टी. ठीक है, सो देखो फ्रॉम दिस ट्रायंगल सी पी वन बी वन, फ्रॉम दिस ट्रायंगल सी पी वन बी वन हम लोग क्या सीखे थे, साइन थीटा इक्वल टू कितना वाई वाई, कितना ये बेसिकली वाई वाई आर हुआ था. फॉर मैक्सिमम वैल्यू ऑफ आर वी पुट आर इक्वल टू ए, सो यू कैन राइट साइन थीटा इक्वल टू वाई वाई. ठीक है, सो कॉस ओमेगा टी इक्वल टू वी इंटू कॉस ओमेगा टी इक्वल टू अंडर रूट वन माइनस साइन स्क्वायर ओमेगा टी. सो वी इंटू अंडर रूट वन माइनस वाई वाई ए होल स्क्वायर. ठीक है, अगेन वी नो दैट रिलेशनशिप बिटवीन लीनियर वेलोसिटी एंड एंगुलर वेलोसिटी, दैट इज लीनियर वेलोसिटी इक्वल टू एंगुलर वेलोसिटी into the radius vector, that is v equal to omega into r. So here we put the value of a in place of r, so v equal to omega into a. So यहाँ पे v के जगह पे क्या put करेंगे, omega a under root 1 minus y square y square. Okay, so omega a into under root a square minus y square, a root के बाहर जाएगा तो a होगा, this a cancel. So velocity of simple harmonic motion v s h m equal to omega into under root a square minus y square. Clear? This is very important. तो यहाँ पे देखो जो equation मिला simple harmonic motion का v s h m का omega into under root a square minus y square. यहाँ पे देखो at mean position क्या होगा, mean position में displacement कितना, projection का displacement मीन पोजिशन में पोजिशन का डिस्प्लेसमेंट जीरो, दैट इज वाई का वैल्यू कितना जीरो. सो एट मीन पोजिशन यहाँ पे भी सम स्पेशल केस अराइज होगा, दैट इज केस वन व्हेन पार्टिकल इज एट मीन पोजिशन. सो एट मीन पोजिशन डिस्प्लेसमेंट वाई इक्वल टू कितना जीरो, सो सिंपल हार्मोनिक मोशन का वेलोसिटी कितना होगा वी इक्वल टू ओमेगा इंटू अंडर रूट ए स्क्वायर माइनस जीरो, दैट मीन्स ओमेगा ए. सो वी एस एच एम इक्वल टू ओमेगा
ठीक है, क्लियर। व्हेन द पार्टिकल इज एट एक्सट्रीम पोजिशन, दैट इज इट इज ए पोजिशन, ठीक है, देन क्या है, वाई इक्वल टू मैक्सिमम, सो मैक्सिमम वैल्यू ऑफ डिस्प्लेसमेंट इक्वल टू एम्पलीट्यूड, सो केस टू में क्या होगा, केस टू में एट एक्सट्रीम पोजिशन, एट एक्सट्रीम पोजिशन वैल्यू ऑफ वाई इक्वल टू कितना ए, सो वी एस एच एम इक्वल टू ओमेगा इंटू अंडर रूट स्क्वायर माइनस स्क्वायर दैट इज जीरो, ठीक है। सो देखो यहाँ से हम लोग क्या कंक्लूड कर सकते हैं, यहाँ पे हम लोग कंक्लूड कर सकते हैं क्या, एट मीन पोजिशन वेलोसिटी ऑफ एस एच एम इक्वल टू मैक्सिमम दैट इज ओमेगा ए, एंड एट एक्सट्रीम पोजिशन वेलोसिटी ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन इक्वल टू जीरो, क्लियर। सो इन नेक्स्ट लेक्चर वी आर डिस्कसिंग अबाउट द एक्सेलरेशन ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन, व्हाट आर द डिस्प्लेसमेंट कर्व, व्हाट इज वेलोसिटी कर्व एंड व्हाट इज एक्सेलरेशन कर्व ऑफ ए सिंपल हार्मोनिक मोशन, ठीक है, थैंक यू।